अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ खांसी के लिए कावा, क्योंकि अब मौसम इस तरह का चल रहा है कि गले ख़राब खांसी का बहुत ज़्यादा मसला आ रहा है। तो उसके साथ ये जो मेडिसिन खाने के बावजूद जो गले नहीं सही हो रहे, बहुत सी मेडिसिन लेने के बावजूद, तो उसके लिए मैं एक कावा आपके साथ शेयर कर रही हूँ। यहाँ पे लिए मैंने एक सॉस पैन, पहले उसमें मैं डालूँगी 2 मग पानी के। 2 मग पानी के डालने हैं आपने इसमें। और उसके बाद आपने इसमें डालना है गुल बनफशा, दालचीनी, अदरक, मुलट्ठी, ये सारी चीज़ें डालनी है आपने इसमें। ये खांसी के लिए बहुत ही ज़बरदस्त कावा है। बच्चों को दें, खुद ले लें, इससे आपके गले का बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। खांसी आपकी फ़ौरन ठीक तो नहीं हो जाएगी, लेकिन ये कि काफ़ी फ़र्क पड़ जाएगा। इन सब चीज़ों को डाल के अच्छी तरह मिक्स कर लें। दो मग आपने पानी लेने हैं, और जब ये 1.5 मग के करीब रह जाए तो आपने इसको उतार के छान के इस्तेमाल कर लेना है। अब इसमें मैं शामिल करूँगी 2 चीनी के चम्मच। चाहे आप चीनी डाल लें, शहद डाल लें, या गुड़ डाल सकते हैं। गुड़ अगर आपने डालना है तो वो आप इसी पॉइंट में डालेंगे। अगर आपने शहद का इस्तेमाल करना है तो आपने इसको उबाल के किसी बर्तन में छान के डाल के उसके बाद आपने इसको डालना है। 2 चम्मच इसलिए इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि मैंने 2 मग पानी के लिए थे। अगर आप 1 मग बना रहे हैं तो 1 चम्मच इस्तेमाल करेंगे। इसको अच्छी तरह मिक्स कर दें ताकि हर चीज़ आपस में मिक्स हो जाए। मुलट्ठी का टेस्ट बहुत अच्छा है। आप वैसे चाहें तो इसको वैसे अपने मुंह में रख के इसको चूसते रहे, इससे भी आपके गले को बहुत रिलीफ मिलेगा। अब इसको कवर करके मैं तकरीबन 8 से 10 मिनट के लिए तेज़ आंच पे बनाऊंगी। उबाल आ गया। अब इसमें इसका कलर देखें कितना वो चीज़ों का अलग से होना शुरू हो गया है। और इसके साथ साथ आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और शेयर कर दें अपनी फैमिली के साथ, ताकि आपको आने वाली हर नई वीडियो मिलती रहे। इसको मज़ीद मैं तकरीबन 4 से 5 मिनट और पकाऊंगी, लेकिन अब ये थोड़ी हल्की आंच पे। पहले जब आपने उबाल देना है इसको, तब आपने आंच को तेज़ रखना है। क्योंकि जब इसमें उबाल आ जाएगा, आंच आपकी तेज़ रहेगी तो ये उबलना शुरू हो जाएगा। इसलिए इसको हल्की आंच पे आपने बाद में पकाना है। ये बहुत ज़बरदस्त नुस्खा है। अब ये मौसम है गले ख़राब होने का, मेडिसिन से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप लाजमी ये कावा 2 से 3 बार इस्तेमाल करें। और पीना आपने ऐसे जिस तरह आप चाय इस्तेमाल करते हैं, गरम आप गरम गरम इस्तेमाल करना है इसको, ताकि आपके गले को लगे गरम कोई चीज़ तो आपको वो से फ़ायदा हो। ये देखिए तकरीबन ये 1.5 मग के करीब रह गया अब। बहुत आसान है बनाना, हर चीज़ आपको पंसारी की स्टोर से मिल जाएगी। बाकी अदरक, दालचीनी वगैरह तो ये घर पे मौजूद होती है। मुलट्ठी और गुल बनफशा जो है वो आपको सिर्फ चाहिए, वो भी आपको इजीली मिल जाएगा। और ये बहुत मुनासिब है, चीज़ें बहुत ज़्यादा महंगी नहीं है कि कोई बंदा अफोर्ड नहीं कर सकता। 20-30 की चीज़ें आपकी आसानी से आपको मिल जाएंगी। अब मैं इसको एक मग में स्टेन करके डाल लूँगी। और फिर इसको सर्व करूँगी। आप भी इसको ज़रूर बनाएं, पिएं।
और दुआओं में याद रखें। बहुत ज़बरदस्त कहवा है ये, ज़रूर इस्तेमाल करें आप भी। अल्लाह हाफिज़।